बैरी के पास्ट में जाके अपने माँ को बचाने के कारण जो अल्टरनेट टाइमलाइन क्रिएट होती है उसमें मेटाह्यूमंस एग्जिस्ट नहीं करते, मींस नो सुपर हीरो। और यहाँ तक कि स्पीड फोर्स भी एग्जिस्ट नहीं करती, यानी कि अपना बैरी कभी द फास्टेस्ट मैन अलाइव, द फ्लैश बना ही नहीं। तभी आगे जाके जब उसे सब कुछ रिवर्स करना होता है तो उसके लिए उसे स्पीड फोर्स की आवश्यकता होती है, और इसीलिए वो बैटमैन से मदद मांगता है। और बैटमैन अपने बैट बैलून से लाइटनिंग अर्थिंग करके बैरी को इलेक्ट्रिक शॉक दिलवाता है, और पहली बार में फेल और दूसरी बार में सक्सेसफुल होने के बाद बैरी स्पीड फोर्स को एक्सेस कर पाता है। और इसी न्यू मेथड और न्यू वर्ल्ड के चलते उसकी जो सिग्नेचर स्पीड फोर्स लाइटनिंग कलर होती है वो ब्लू से ऑरेंज हो जाती है।